पहली बार बहुत अच्छा लगा था। दैट्स आई एम हियर। हर्षा और एक दो फेसेस को पहचान रही हूँ मैं। लास्ट टाइम कहीं गुरुकुल रोड पर था, तो अच्छा, वाकई एक अच्छा रूट है ये। आज मदर्स डे है, तो हैप्पी मदर्स डे टू एवरीवन। बट फिर भी ये कहेंगे कि ये हमारा बाहर का कंसेप्ट है, हमारे भारत में हर दिन माँ का दिन है। तो माँ के ऊपर ये कविता लिखी है मैंने, जो मैं आपके सामने पेश करूँगी। तो सुनिए, शीर्षक दिया है माँ की ममता। थोड़ी सी आज के संदर्भ में है, थोड़ा सा माँ के प्यार के ऊपर है, तो आई विल लाइक इफ यू थिंक दैट। एक माँ के दर्द को यूं महसूस किया है मैंने, एक माँ के दर्द को यूं महसूस किया है मैंने कि दो कतरे आंसुओं के मेरी आंखों में उतर आए हैं। मेरी कलम रुक न सकी और कुछ एहसास शब्दों में उतर आए हैं। तो वो शब्द जो है वो अब आपके सामने रखती हूँ। जीवन एक भ्रांति है और सपने एक छलावा है। जीवन एक भ्रांति है और सपने एक छलावा है। सपने बुनना हर जीवन का बस मन का एक पहलावा है। सपने बुनती है हर माँ, सपने बुनती है हर माँ। जब नन्हा बच्चा आता है उसका पूरा जीवन बस एक वही बन जाता है। अपना हर सुख भूल के वो, अपना हर सुख भूल के वो बस बच्चे के लिए ही जीती है। त्याग और ममता की मूरत माँ इसीलिए कहलाती है। नन्हे नन्हे पाँवों से चलकर जब माँ के पास वो आता है, खुशियों से भरकर माँ के सीने में प्यार उमड़ तब आता है। गिर जाए अगर वो डगमग कर, गिर जाए अगर वो डगमग कर, माँ दौड़ के उसे उठाती है। चिंता से मन भर जाता है, सीने से उसे लगाती है। अपनी तुतलाती बोली में, अपनी तुतलाती बोली में माँ कहकर उसे बुलाता है। सारी दुनिया से मीठा स्वर बन कानों में खुल जाता है। अपने बच्चों के सुख में ही माँ को सुख मिल जाता है। तकलीफ यदि उसको हो तो माँ का दिल भर आता है। कितना भी बड़ा हो जाए, कितना भी बड़ा हो जाए, माँ के लिए वो बच्चा रहता है। बच्चों के मन में पर माँ के प्रति प्यार बदलता जाता है। जिस बच्चे के पहले स्वर को सुन माँ का मन हर्षाता है, जिस बच्चे के पहले स्वर को सुन माँ का मन हर्षाता है, वही एक दिन विवश देखकर माँ को चुप कह जाता है। जब भी दिल टूटा है माँ का, जब भी दिल टूटा है माँ का, आंख में आंसू आता है। अंदर भी एक समुंदर है जो यह एहसास दिलाता है। आहत होकर भी कोशिश करती है टुकड़ा टुकड़ा जोड़ के जीने की। आहत होकर भी कोशिश करती है टुकड़ा टुकड़ा जोड़ के जीने की। चाहे हिम्मत हो न ताकत हो, हर बार यूं आंसू पीने की। नारी काली है दुर्गा है और शक्ति रूप कहलाती है। नारी काली है दुर्गा है और शक्ति रूप कहलाती है। अपने बच्चों के लिए वही लाचार विवश बन जाती है। क्यों, आखिर क्यों, क्यों आखिर क्यों माँ का दिल ऐसा मोम बनाया है। ममता मन में भरकर उसको क्यों इतना कमजोर बनाया है। ये एक माँ के मन की बात मैंने आपसे शेयर की है। एक और कविता मैं पढ़ना चाहूंगी। अब यहाँ पर एक, अभी माँ की एक बात कही है, यहाँ मन की अभिलाषा की बात है, माँ के मन की। मेरे दोनों बेटे हैं, तो मेरी बहुत इच्छा थी कि एक बिटिया हो, तो ये शब्द उसके लिए हैं। काश, शीर्षक दिया है काश मेरी भी बिटिया होती। काश मेरी भी बिटिया होती, छोटी सी प्यारी गुड़िया सी, मन चाहा मैं जिसे सजाती। तुतलाती खिलाती सी वो, मम्मा कहकर मुझे बुलाती। काश मेरी भी बिटिया होती। रंग बिरंगे सुंदर सुंदर कपड़े जो है मुझे लुभाते, अपनी प्यारी बिटिया की खातिर मैं जाती और सब ले आती। काश मेरी भी बिटिया होती। देख देख छोटी परियों सी, प्यारी प्यारी जिंदा गुड़ियों सी, बच्ची जब मुझको दिखती हैं, मन में ये चाहत आती है काश मेरी भी बिटिया होती। रूठ कभी वो मुझसे जाती, गोद उठाकर उसे मनाती। कभी मदद करती वो मेरी, मैं थक जाती तो बिठलाती। काश मेरी भी बिटिया होती। माँ की साथी बिटिया बनती, बिटिया की साथी माँ बन जाती। कभी दर्द होता जो मुझको, चिंता से वो दवा लगाती। काश मेरी भी बिटिया होती। मेरी बात समझ पाती वो, उसकी बात समझ में जाती। अपने मन की मैं कह पाती, उसके मन की भी सुन पाती। काश मेरी भी बिटिया होती।
और बड़ी जब हो जाती वो दुल्हन सा तब उसे सजाती, अरमा मेरे दिल के उस दिन बिटिया में पूरे कर पाती, काश मेरी भी बिटिया होती। विदा तो करती मन से उसको, छुप छुप कर आंसू पी जाती, विदा तो करती मन से उसको, छुप छुप कर आंसू पी जाती, याद हमेशा करती उसको पर चिंता भी मुझे सताती, काश मेरी भी बिटिया होती। तो बिटिया तो नहीं लेकिन मेरी पोतियां जरूर हैं। मेरे पास है 2 मिनट है अभी, एक मिनट है तो फिर नेक्स्ट टाइम अगर 1.5 मिनट दे सको तो आई कैन शेयर दैट। कर लो। ठीक है मैम। ठीक है मैम, कर लो। 2016 में मेरी 2 पोतियां आई थी रहने के लिए। अमेरिका में मेरा बेटा है तो यहाँ पर उनको छोड़ के गए थे। एक 4 साल की थी, एक 7 साल की थी। जब वो वापस गई हैं उस समय मेरे मन में जो भाव आए हैं वो मैं शेयर कर रही हूँ। एक दिन दूर गगन से आकर 2 परियां उतरी मेरे आंगन में, एक दिन दूर गगन से आकर 2 परियां उतरी मेरे आंगन में, मेरा मन भी चहक उठा और घर आंगन भी महक उठा। नया नया सा ये क्या आया, जैसे था नवजीवन पाया, मन भी खुश था और ललक थी, क्या क्या कर दूं सोच हर पल थी। खेल कूद कर दिल बहलाया, मेरा बचपन जैसे आया, जीवन के संध्या पड़ाव में मैंने खुद का यौवन पाया। शांति और सन्नाटे ने अपना मुंह था कहीं छुपाया, हंसी और मीठे कलरव से मेरा घर तो था भर आया। बहुत खुशी थी, उत्साह भी था, प्यार भरा दिल पागल भी था, देख रहा था, सोच रहा था, एक एक पल को संजो रहा था। छोटी छोटी प्यारी बातें, छोटी छोटी प्यारी बातें, रूठा रूठी कुछ शरारतें, याद दिला गई मुझको सालों पहले की वो बातें। बचपन कभी नहीं बदलता, पाठ बदल जाते हैं, बचपन कभी नहीं बदलता, पाठ बदल जाते हैं, झगड़ा भी करते हैं पर फिर साथ नजर आते हैं। कुछ मीठा सा, कुछ प्यारा सा अनुभव था ये मैंने पाया, कोना कोना बदल गया था, घर ने भी नव सर्जन पाया। दबी हुई जो इच्छाएं थी, जो कमियां मैंने पाई थी, जी भर के पूरा कर पाई, खुद का भी जीवन जी पाई। फिर भी मेरा मन भर आया, जीवन में फिर खालीपन आया। बसंत ऋतु के बाद एक बार फिर से है ये पतझड़ आया। बहुत सी यादें छोड़ गई वो, कुछ मुस्कानें छोड़ गई वो, घर के हर कोने में खुद के होने का एहसास एक छोड़ गई वो। अब यादें हैं प्यार भरी वो, कुछ चीजों में, कुछ चित्रों में, आवाजें गूंजा करती हैं, बाकी है कुछ एहसासों में। औरों का दिल जीत गई वो, सूनापन सा छोड़ गई वो, सन्नाटा लगता था एकदम सिमट गई जैसे यादों में। कुछ बुझी कुछ अनबुझी प्यास है, फिर आएंगी ये एहसास है, मेरे घर के सूने आंगन में फिर चहकेंगी ये विश्वास है। बचपन, यौवन और बुढ़ापा एक साथ ही मैं जी पाई, इतनी खुशियां और उदासी परियां थी मेरे घर लाई। कुछ खिलौने छोड़ गई वो, शायद यही जताने की हम आई थी, वरना सपना सा लगता है अब तो कि परियां मेरे घर आई थी। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी